ऊपर पानी को लाने के लिए इस तरह से जो पूरे घुमाया जाता है ताकि पानी का जो वाइब्रेशन है जो मिट्टी में वो ऊपर निकल जाए। ये एक डेमो है। कोई आदमी अभी मिट्टी में फंस गया है पानी में या डूब गया है पानी में लेकिन ऊपर नहीं आ रहा है तो बोट को इस तरह से घुमा के पानी को वाइब्रेशन दिया जाता है ताकि जो उसका हेड इंजरी है या जो भी डेड बॉडी होगा Hi friends, welcome to my channel Hills and Plains. আপোনালোকৰ নিশ্চয় ভাল, আমাৰ ভাল। আজি দয়াঙৰ ৰিজাৰ্ভাৰৰ ওচৰত এটা ডাঙৰ ফ্লাড ৰিলেটেড এটা এক্সিডেণ্ট হৈছে আৰু তালৈ আমি গৈ আছোঁ। বলকচোন কি হৈছে চাওঁগে। দয়াং নদীতে বেছি পানী গিৰি কিনে দেয়াৰ ইজ এ ফ্লাড ইন দ্য দয়াং আৰু এইটো বেছি বানপানী হৈ কিনে এটা ডিভাষ্টেশ্যন হৈছে আৰু NDRF is coming for help for rescue and NDRF and CISF NEEPCO সব লগা মানুহখান এইটো ৰেস্কিউ কৰিবলৈ এইটো they are trying to rescue the victims. All are waiting to rescue the victims. সব বাচাবৰ কাৰণে সবটো ট্ৰাই কৰি আছে। This is the view of Doyang Reservoir. Doyang Reservoir এইটো ভিউ আৰু সব মানুহবিলাক ইয়াত ৰৈ আছে। NDRF, মেডিকেল পোষ্ট আৰু CISF সব মানুহ আছে ইয়াতে আৰু ইয়াত মানুহ কিছুমান ইনজিয়ৰ্ড হৈছে ফ্লাডতে ফচি কিনে আছে আৰু এই মানুহবোৰ বচাবৰ কাৰণে NDRF খান ট্ৰাই কৰি আছে। সব NDRF জোৱানবিলাক নামি গৈছে আৰু মেডিকেল CISF NEEPCO সব মানুহখান ইয়াত আছে। NDRF searching for victims. পানীতে কোনোবা মানুহ ফচি আছে নেকি এইটো NDRF খান চাই আছে। সব মানুহ ৱেইটিং কৰিছে। আমাৰ চিষ্টাৰ চেফটি সব মানুহ খান ইয়াতেও আছে। এইটো জোৱানবিলাকো ইয়াত আছে ৰৈ আছে। কমাণ্ডেণ্ট NDRF বি আহিছে। সব মানুহখান এইটো ভিক্টিমবিলাককে বচাবৰ কাৰণে ট্ৰাই কৰি আছে আৰু আমি হোপ কৰিছে সব মানুহখান চাহি চালামত বাচি যাব। এইটো NDRF বোট খান কৰি চাৰ্চিং অপাৰেশ্যন চলি আছে আৰু এইটো দিন পোহৰতে সবটো চাৰ্চিং হৈ গ'লে সবটো ভাল আছে। এই তাতে মানুহ কেইটামান ফচি আছে এইটো দ্বীপ লাগাত তাতে আৰু তাৰ পৰা মানুহখান এইটো বাচাবৰ কাৰণে NDRF বোটটো এইটো ৰাবাৰ বোটটো গৈ আছে আৰু এইটো সফল সব মানুহখান ইনজিয়ৰ্ড হৈছে কিবা হৈছে সবটো বাচাব পৰা যাব। বেছি গৰম আছে। আমিও ছাতি লৈ ইয়াত ৰৈ আছোঁ। এই বাইদেউগৰাকীও উখাৰ পৰা আহিছে। আমাৰ চিষ্টাৰো আছে আৰু সব মানুহ ৱেইটিং কৰি আছে। NDRFৰ বোটে এইটো ভিক্টিমকেইটাক ৰেস্কিউ কৰি লৈ আহিছে আৰু ৰাবাৰ বোটতে আৰু আমি ভাবিছোঁ অলপ পাছতে এইটো ভিক্টিম খান আমাৰ মেডিকেল পোষ্টতে আহি যাব আৰু তাতে আমি ফাৰ্ষ্ট এড যি লাগে দি পিনে এইটো ইহঁতক মানুহখান বচাবলৈ চেষ্টা কৰিব আৰু বেছি চিৰিয়াছ নহ'লেই হয় আৰু চিৰিয়াছ খানটো হস্পিটেল পঠাব লাগিব। এইটো NDRF বোট দুটা এইটো মানুহবিলাককে যিটো ফ্লাড লগা হৈ কিনে এফেক্টেড হৈছিলে এইটো লৈ আহি আছে। এইটো চাওক NDRF বোট is approaching towards the medical post. দুইটা বোট আহি আছে পানীতে একদম স্পীডতে। এই তাত বি মানুহ আছে CISF জোৱান তাৰপিছত এইটো কি কয় NDRF সবটো মানুহ আছে। NDRF মানে নেশ্যনেল ডিজাষ্টাৰ ৰেছপন্স ফ'ৰ্চ। এইটো বোটটো পাইছে আৰু এতিয়া আৰু বি তাত চাৰ্চ কৰি আছে। এইটো চাৰ্চিং কৰি আছে। বোটটো খুব জোৰতে ঘূৰাই দি পিনে এনেকুৱা কৰিলে কোনোবা মানুহ যদি পানীতে ফচি আছে এইটো বহুত তলত হ'লেও এইটো ওপৰলৈ উঠি আহে। এইটো স্পীডত একটা বোট আহি আছে। কিবা পাইছে নেকি আৰু যদি পাইছেতো ভালেই
আৰু এইটো এই দুইটা বোট ভালকৈ আহি গৈছে। এইটো কিনাৰতে লাগিছে বোট দুটা, আৰু চবটো ভালেই হ'লে ভাল। আৰু এইটো NDRF জোৱানবিলাক তললৈ নামি গৈছে। কোনোবা মানুহ আছে নেকি এইটো বচাবৰ কাৰণে, কাৰণ এনেকুৱা ডিজাষ্টাৰ হ'লেতো বহুত মানুহ থাকে। NDRF খান স্পেচিয়েলি ট্ৰেইনড, বাকীটো ফাৰ্ষ্ট ৰেছপন্স টিম যেনে ফাৰ্ষ্ট এইডাৰ আছে, মেডিকেল টিম আছে, ডক্টৰ আছে, চব আছে। এইটো ডিজাষ্টাৰ টাইমতে চব মানুহখান টিম ৱৰ্ক কৰি, এইটো তলত যি ভিক্টিম হৈছিল, মানুহ ফচিছিলে না, হাড্ডি মুড্ডি ভাঙিছিলে বানত লাগি কিনে, এই মানুহটো আহি আছে। একটাতো তাৰ হাড্ডিটো ভাঙিছে নেকি, আৰু একটা হেৰি হৈছে, আৰু এইটো মানে লৈ আহি আছে। তাৰ এইটো বেণ্ডেজ লগাই কিনে এইটো ট্ৰায়েংগুল বেণ্ডেজ লগাই কিনে লৈ আহিছে। আমাৰ মেডিকেল পষ্টতে লৈ আহিছে। আৰু তো মানুহটো ঠিকে আছে, খালি হাড় ভাঙিছে যেন লাগিছে। আৰু এইটো মেডিকেল পষ্টতে আহিছে। এতিয়া ডক্টৰে তাক চাব কিবা কিবি হৈছে নেকি। চিষ্টাৰো আছে, এইটো বহি কিনে আছে। हाथ पे चोट लगा, कोई ब्लड वगैरह निकला है क्या? नहीं है, सब ठीक है? ठीक है, ठीक है। थोड़ा आपका थोड़ा स्टेबलाइज है, ठीक है, थोड़ा फिक्सर है, ये इसको ये करना होगा। ओके, नाम क्या है आपका? विश्वज्योति दास। सही सलामत विक्टिम को रेस्क्यू कर लिया गया है। साथ में जो CISF का असिस्ट एजेंसी है, और भी ये ज्वाइंट ऑपरेशन चल रहा है, उन लोगों को भी योगदान रहा है NDRF के साथ। ठीक है, इतना सीरियस नहीं है, ठीक हो जाएगा। तो आपका हेड में लगा है, आपको डेमोन्स्ट्रेशन दिया हो सकता है, कंट्रोल रूम से मिला, फिर भी आपका स्कैन वगैरह करना होगा। पता चला कि एक विक्टिम जो है वो ड्रोनिंग हो गया है, लेकिन अभी तक उसको मिला नहीं है। जो भी विक्टिम अगर पानी में डूब जाता है तो उसको नीचे से ऊपर पानी का ऊपर लाने के लिए इस तरह से जो पूरे घुमाया जाता है, ताकि पानी का जो वाइब्रेशन है उससे जो विक्टिम है वो ऊपर निकल जाए। ये एक डेमो है। कोई आदमी अभी विक्टिम अगर फंस गया है पानी में या डूब गया है पानी में, लेकिन ऊपर नहीं आ रहा है, तो बोट को इस तरह से घुमा के पानी को वाइब्रेशन दिया जाता है, ताकि जो उसका हेड इंजरी है, या जो भी डेड बॉडी अस्पताल में होगा शिफ्ट करना वो होगा। बाहर में अपने आप बाहर आ जाएगा। पकड़िए पकड़िए, फास्ट टीम पकड़िए, एम्बुलेंस में लेके जाइए, हॉस्पिटल शिफ्ट करना है। NDRF का टीम पानी में बोट को घुमा रहे हैं, ताकि जो विक्टिम है वो बाहर निकल जाए और उनको रेस्क्यू किया जाए। तो देखिए जो डेमो है, तो कैसे NDRF के जो रेस्क्यूअर है अपने जान को जोखिम में डालते हुए कोई भी विक्टिम को किस तरह से रेस्क्यू करते हैं, आप इसके जो डेमो दिखाएंगे आप लोग इसको देखिए। अभी तक कोई विक्टिम नहीं मिला है, लेकिन प्रयास जारी है। जो विक्टिम पानी में गिरा हुआ है अपने मदद के लिए पुकार रहा है। अभी NDRF की टीम जो बोट के साथ विक्टिम के पास पहुंच गया है। अभी देखते हैं किस टेक्निक से उनको रेस्क्यू किया जाएगा। इसका भी बहुत तरीका है। अभी ये चीनटो जो मेथड अप्लाई किया जा रहा है उसको बोलते हैं चीनटो। चीन को टो करके उसको विक्टिम को बोट के पास लेके आते हैं। इस बात का हमेशा ध्यान रखना चाहिए कि आप अपने जो विक्टिम है उससे जो आपका दूरी बनाए रखें हमेशा। तो जो मेथड का अप्लाई किया जा रहा है उस मेथड को हम लोग बोलते हैं चीनटो। इस हिसाब से भी आप रेस्क्यू कर सकते हैं।
देखिए एनडीआरएफ के जवान अभी विक्टिम को नाव में चल रहे हैं, जो चेस्ट पे पकड़ते हुए विक्टिम को बोट की तरफ लेके आ रहे हैं। तो ये भी एक टेक्निक है, तो इस टेक्निक को आपको एडॉप्ट करना पड़ेगा अगर आपको किसी को लाइफ को सेव करना है तो, क्योंकि आप जो भी विक्टिम है उसके पास नहीं जा सकते हो। পানীত যিবিলাক মানুহ উপঙি আছে বা পানীত পৰিছে সাঁতুৰিব নাজানে এই মানুহবিলাকক NDRFে रेस्क्यू करिए। ये जो से एक बिल्डिंग का नीचे में कोई डबरीज में एक आदमी जिंदा है, उसको कैसे आप पता सकता है जो इधर में अंदर में आदमी है से ये तो फ्लड रिलेटेड नहीं है, सो अर्थक्वेक हो गया अंदर में एक आदमी है जिंदा है, उसको कैसे पता लगता है? हमारा उसको पता करने के लिए हमारे पास अगर कोई बिल्डिंग कोलैप्स हो गया तो हम लाइव डिटेक्टर यूज करते हैं। ओके, या लाइव तो डिटेक्टर, लाइव डिटेक्टर टाइप 1 यूज जिंदा है तो हाँ वो डिटेक्ट कर देंगे। और या तो हम होल करके या VLC यूज करते हैं, विक्टिम डॉगी का भी यूज करता है क्या? हाँ? जो या वी यूज द कैनन सर्च फॉर द स्ट्रैप विक्टिम। that is also important ना, yes sir, when this is an earthquake ना, right, lots of victim से ऐसा होल में फंसा हुआ है but he is survive, yes, उसको तो बचाने के लिए first we have to know whether he is alive or हाँ not वो ना। तो जो वहाँ लोकेलिटी का जो आदमी है, जो लोकल अथॉरिटी है, वो लोग बताएगा कि अगर पॉसिबल विक्टिम है कि नहीं क्या है। फ्लड रिलेटेड मॉक एक्सरसाइज इसमें हम ये करता है कि अगर मान लो कि कोई विक्टिम फंसा हुआ है तो उनको कैसे निकलना है, जैसे हम डेमो में दिखाया है। सबसे पहले हम लाइन सर्च करके जाता है, उसके बाद फिर हम लोग लाइन सर्च के दौरान कोई ऐसा विक्टिम होगा जो तैरना आता है फिर भी थक गया हो, या तो कोई ऐसा विक्टिम जो लकड़ी पकड़ के या तो कोई एक फ्लोटिंग डिवाइस पकड़ के जिंदा रहने का कोशिश कर रहा है। सबसे पहले प्रायोरिटी हम उनको देता है कि पानी में जाके उनको रेस्क्यू करता है सबसे पहले। उसके बाद जो स्ट्रेंथड विक्टिम है, जैसे कि मान लो कि पानी का लेवल बढ़ रहा है और जो सबसे पहले खतरा हो सकता है, उनको प्रायोरिटी देता है, फिर उनको रेस्क्यू करता है। उसके बाद फाइनल में जो हम कोई जख्म होगा तो उनको भी वहाँ से रेस्क्यू करके स्टेबलाइज करके PHT देता है, प्री हॉस्पिटल ट्रीटमेंट, और फिर बोट की दौरा ले आता है। और उसके बाद जो बाकी जो सर्च है हम जो रेस्क्यू टेक्निक्स है उसकी द्वारा किया जाता है, जैसे वेट रेस्क्यू टेक्निक हो गया, इम्प्रोवाइज का यूज़ करता है, उस द्वारा हम ये रेस्क्यू टेक्निक इस्तेमाल करता है। और ये जो फ्लड का किनारे की तरफ होते हुए लाइन चार्ज होने का मतलब है कि आपका जो भी ऑपरेशन था, ऑपरेशन को सक्सेसफुली ऑपरेशन को कंडक्ट कर दिया गया है और जितना भी विक्टिम था उसको रेस्क्यू कर लिया गया है, तथा दोबारा से उसको चेक के लिए लाइन चार्ज भी किया गया। अभी टोटली जो है ফায়াৰ এণ্ড ছেফটি অফিচাৰখন বি আছে ইয়াতে আমাৰ, আৰু চব আছে ৰেডি। NDRF আমি বি আছে ডাক্তৰ এইটো একটা জেকেট অকিয়া হায়াৰ, এইটো হায়াৰ লগা নেকি? এইটো বি উঠিব পাৰে। এই বাৰ্চটো যাব নেকি?
fish culture. Ekta sama dito. মাছ লাগাও না Mas. Fish link rakhe raja. Ito hati kana tala tina pani pani. ওকে If you want to live in this project, if you want to live also support possible. Tango hot. Ini kam dana. Ito orang ni. আমি নৰ্থ ইষ্ট মানুহ খানটো এইবিলাক প্ৰেক্টিছ লাগে না Tala tina pani. Ito laga na. Floating. পানীৰ লগতে তাৰ খেলা আমি ভয় পোৱা নাই দেই এইটো চব মানুহ খান ফাৰ্ষ্ট টাইম বি আহিছে বেছিভাগ চব ফাৰ্ষ্ট টাইম আহিছে না ফাৰ্ষ্ট টাইম আমি বি ফাৰ্ষ্ট টাইম আহিছে Yeah, it's a wonderful ride, not doctor, yeah but quite scary also. quite scary also. But we are not scared because of NDRF is with us and we Yeah, are with us. wearing life jackets na? That is what. And I think all of us have some knowledge of swimming na জানে Najane, জানে সেফটি অফিসার জানে misa kaya ase. জানে আপনি জানে হ্যাঁ ও এইটো সুবি ব্ৰিজ সেয়া যে দেখিছে এখন হ'ল সুবি ব্ৰিজ ভাৰতৰ সকলোতকৈ দীঘল বেইলি ব্ৰিজ আৰু এছিয়াৰ দ্বিতীয় দীঘল বেইলি ব্ৰিজ আৰু এই দয়াং নদীৰ ওপৰত আছে আৰু এই দুখন জিলাক কানেক্ট কৰিছে এখন হ'ল মককচং আৰু আনখন হ'ল উখা ভেৰি বিউটিফুল ভিউ এইটো ফাঁচি জাল লগাইছিলে মেচিনটো ষ্টাক আপ হৈ গৈছে এতিয়া এইটো ফাঁচি জালটো গুচাই কিনে আৰু চলিব এইটো Mas ase na nai tani bito. এইটো পুৰণা খান পুৰণা খান Ki lage? ডাউটো নাই না Dao nai. Chaku. Ha. Shall I explain? Yeah. This particular bridge connects two districts, and that is Bukchung and Bukchung. Interesting. And now this particular Dali bridge is being looked after by government of Bangladesh. জালি থাকিব দে জালি চাবি দে তোমাৰ নিচিনা জালি থাকিব কিমান লম্বা আছে এইটো We don't know. 600 meters. Yeah, its span is 600 meters. More than half a kilometer. Another boat is approaching us. That is full of CISF personnel for industrial safety. Madam, you looks very, what is called, actress. Oh yeah, model. Kan lele walna dekat ni. High speed. Now we are approaching to CISF culture for fishery. ইয়াতে বাচ্চা মাছ খান পালে তাৰপাছতে এইটো ইয়াতে ঢালি দিয়ে ৰিজাৰ্ভ ভাৰতে
floating আছে না? Yeah, yeah, yeah. See, actually, we can do solar also, where plate can be floating like this. Oh, wait. पानी नमिले तभी नमिले Dive নামি যাব। এইটো static থাকে না? দুসরা জায়গাতে float কৰি নাযায়। আৰু put solar also for lighting at night. Solar solar তো নাই ওটা আছে। খরচা করে দিন না। itu yang English tunnel. English tunnel pernah saya siap itu. Doyang laga tunnel English tunnel. English channel not tunnel. Doyang channel. itu jai gini kami itu pamge. 我是我从东有当时，那广告。